عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين. حاضرین محترم, بڑی گیارہ شریف کا مہینہ ہونے کی مناسبت سے گزشتہ جمعۃ المبارک کو گیارہ شریف کی اہمیت اور شرعی حیثیت کیا ہے اس کے حوالے سے چند گزارشات آپ کے گوش گزار کی تھی. حضور سیدنا غوث العظم جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے ساتھ اس مہینے کی مناسبت ہے. آج حضور سیدنا غوث العظم شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقام و مرتبے کے حوالے سے مختصر سی باتیں, چند وہ باتیں جو آپ نے اپنی زبان مبارک سے اپنے متعلق ارشاد فرمائی ہیں, آپ کے وہ چند ارشادات عرض کرنے کی کوشش کروں گا. لوگ تو عقیدت محمد کی وجہ سے بہت کچھ کہتے ہیں. حضور غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بارے میں خود کیا ارشاد فرماتے ہیں, چند ارشادات گرامی آپ حضرات کے سامنے پیش کر رہا ہوں. شیخ محقق علامہ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ, جن کے متعلق گزشتہ جمعۃ المبارک کو ذکر کیا تھا کہ بر صغیر پاک و ہند میں جب اللہ رب العزت نے حدیث کا فیضان عام کرنا چاہا تو حضرت شیخ محقق کو یہاں پیدا فرما دیا. آپ نے مشکات شریف حدیث کی کتاب ہے فارسی کے اندر اس کی شرح لکھی ہے اشیاء اللمعات شرح مشکات, اس میں ایک حدیث کا ترجمہ اور تشریح کرتے ہوئے حضور غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کا ایک ارشاد نقل کرتے ہیں. حدیث بخاری شریف اور مسلم شریف دونوں کی متفق علیہ حدیث ہے. سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اہل ذکر ذکر کرنے والے جب کسی مجلس محفل میں اکٹھے ہوتے ہیں اور اللہ رب العزت کا ذکر کرتے ہیں, فرشتے آگے اس محفل کو گھیر لیتے ہیں, اور جب تک وہ زاکرین ذکر کرتے رہتے ہیں فرشتے ان کے ساتھ رہتے ہیں. جب مجلس ختم ہوتی ہے فرشتے بارگاہ رب العزت میں چلے جاتے ہیں. خالق کائنات جو سب کچھ جانتا ہے ان سے پوچھتا ہے کہاں سے آ رہے ہو. عرض کرتے ہیں, یا اللہ کہ ایسی مجلس سے آ رہے ہیں جہاں تیرے بندے بیٹھ کے تیرا ذکر کر رہے تھے, تجھے یاد کر رہے تھے. خالق کائنات فرماتے ہیں, کیا وہ مجھ سے کسی چیز کا سوال بھی کر رہے تھے؟ عرض کرتے ہیں, ہاں پروردگار عالم جنت کا سوال کر رہے تھے. پروردگار عالم پوچھتا ہے, کیا انہوں نے جنت کو دیکھا ہے؟ عرض کرتے ہیں, نہیں دیکھا. خالق کائنات فرماتے ہیں, اگر دیکھ لیتے تو پھر کیفیت کیا ہوگی؟ عرض کرتے ہیں, پھر وہ مزید شوق اور رغبت کے ساتھ حصول جنت کے لیے کوشش کرتے تھے, ایک بار کا میں سوال کرتے. پروردگار عالم فرماتے ہیں, کیا وہ مجھ سے کچھ بتا بھی مانگ رہے تھے؟
अर्ज करते हैं हाँ माने दोजब से पना मांग रहे थे। पूछा जाता है क्या दोजब को उन्होंने देखा? अर्ज करते नहीं देखा। परवरदिगार आलम फरमाते हैं अगर देख लेते तो फिर, अर्ज करते मालिक अगर देख लेते तो और ज्यादा उससे बचने की कोशिश करते, और ज्यादा तुझसे पना मांगते। जब ये रिपोर्ट फरिश्ते पेश करते हैं, परवरदिगार आलम फरमाते हैं फरिश्तों तुमने ये रिपोर्ट पेश की, अब गवाह हो जाओ मैंने उन सबको बख्श दिया। एक फरिश्ता खड़ा हो जाता है, अर्ज करते परवरदिगार आलम एक बंदा जिक्र के लिए नहीं आया था, वो वैसे ही गुजर रहा था, उसने देखा लोग बैठे हुए हैं तो वो आके देखने लग गया किस मकसद के लिए बैठे हैं, क्या कर रहे हैं। वो जागरीन में से नहीं था, जिक्र नहीं कर रहा था, वो तो गुजरते गुजरते ठहर गया कि देखो ये लोग क्या कर रहे हैं। मालिक के कायनात फरमाते हैं मैंने उसे भी बख्श दिया। क्यों बख्शा है? हुमुल जुलसाउ ला यश्का जलीसुहुम, और दूसरी रिवायत के अल्फाज है हुमुल कौम ला यश्का बिहिम जलीसुहुम। परवरदिगार आलम फरमाते हैं उसे इसलिए बख्शा है ये वो कौम है, ये वो लोग हैं जिनके पास बैठने वाला बदबख्त नहीं रहता। वो अगर जिस जिक्र के इरादे से नहीं आया, जिक्र नहीं कर रहा था, लेकिन जिनके पास आके बैठा है ये वो लोग हैं कि जिनके पास आके बैठने वाला भी बदबख्त नहीं रहता, मैंने उसको बख्श दिया। ये हदीस अपनी जगह इसकी तशरीह है। शेख मुहम्मद अल्लामा अब्दुल हक मुहद्दसी देहलवी रहमतुल्लाह अलैह इस हदीस का तर्जुमा तशरीह करने के बाद हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह का इरशाद नकल करती हैं कि हुजूर से जितना गौसे आलम शेख अब्दुल कादिर जीलानी रज़ियल्लाह तआला ने फरमाया आना मेरे रिजाल है ला यखाफु जलीसहुम, मैं भी उन मर्दों में से हूँ, मैं भी उन लोगों में से हूँ जो मेरे पास बैठेगा अल्लाह उसे भी आखिरत के गमों से आजाद फरमा, उसे आखिरत में कोई फिक्र नहीं होगी, कोई गम नहीं होगा। मैं उन लोगों में से हूँ कि जो मेरे पास बैठेगा परवरदिगार आलम उसे भी आखिरत के गमों से और आखिरत की फिक्रों से आजाद फरमा देगा, मैं उन खुश नसीबों में से। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी तशरीह करते हुए इरशाद फरमाया अल्लाह के पास बैठने वाला बदबख्त क्यों नहीं रहता, वो खुशबख्त क्यों हो जाता है? सिर्फ आके बैठे तो उसकी बदबख्ती खुशबख्ती में क्यों बदल जाती है? खालिक़े कायनात फरमाता है ये मुत्तकी लोग हैं, ये मुहसिनीन लोग हैं, ये ज़ाकिरीन लोग हैं, ये अल्लाह को याद करने वाले हैं, और जो तकवा वाले हैं, जो एहसान करने वाले हैं, और एहसान के जो आला मरतबे के पास हैं, इसलिए जो इनके पास आके बैठता है वो गोया मेरे पास आके बैठ गया है, इसलिए वो बद नसीब और बदबख्त भी रह सकता। और सरकार ने इसका तर्जुमा करके फरमाया आला जलीस मन ज़करनी, परवरदिगार आलम फरमाते जो मेरा जिक्र करता है मैं उसका हमनशीन हो जाता हूँ, जो मुझे याद करता है मेरा जिक्र करता है मैं उसका हमनशीन हो जाता हूँ, मैं उसके पास बैठने वाला होता हूँ, और जो इनके पास आके बैठे वो ऐसे है गोया वो अल्लाह के पास बैठ गया है, और जो अल्लाह ताला के पास बैठ जाए वो कभी बदबख्त नहीं रह सकता। हजरत रूबी अहमद ने इसी का तर्जुमा करके फरमाया था हर के खाद हम नशीनी बाखुदा ऊ नशीन अंदर हुजूर औलिया, जो ये चाहता है कि मैं अल्लाह ताला का हम नशीन बन जाऊं, अल्लाह का करीबी बन जाऊं, अल्लाह के पास बैठने वाला बन जाऊं, मुझे अल्लाह का कुर्ब नसीब हो जाए, वो क्या करे? हजरत रूमी फरमाते हैं ऊ नशीन अंदर हुजूर औलिया, उसे चाहिए कि वो अल्लाह वालों की सोहबत को इख्तियार करे, अल्लाह वालों की मजलिस और महफिल में जाए, जो इनके पास आएगा वो गोया ऐसे है जैसे उसे खुदा की हमनशीनी का शर्फ नसीब हो गया। तो हुजूर मौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह उन अजीम रिजाल में से हैं और अजीम बंदों में से हैं, आप फरमाते हैं मैं भी उन खुश नसीबों में से हूँ जो मेरे पास बैठ जाए तब उसे दुनिया और आखिरत के गमों से आजाद फरमा देता है। साहिब बाजुल असरार अल्लामा शतनौफी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े मुहद्दिस गुजरे हैं, उन्होंने हुजूर गौसे पाक के रहमत के आलात में बड़ी ज़खीम किताब लिखी है बाहजतुल असरार, और ये हुजूर गौसे पाक के दौर के बड़े करीब हुए हैं, ये बात के इंतहाई करीब के दौर से
और बड़े मुहद्दिसीन में का शुमार होता है, उसमें आपने हुजूर गौसे पाक के बड़े इरशाद नकल किए। एक मकाम पे हुजूर गौसे पाक का ये इरशाद नकल करते हैं, आप फरमाते हैं कि हुजूर गौसे पाक ने रहमत ने फरमाया, मेरी आंख की पुतली लोहे महफूज में देखती रहती है, मैं देखता रहता हूँ लोहे महफूज में, लोगों की तकदीरों को, लोगों के हालात को मैं देखता रहता हूँ, और रब ने मुझे ये शान अता फरमाई, ये मर्तबा अता फरमाया, रब मेरी दुआ की बरकत से तकदीर बदल देता है। आपकी अपनी किताब है फुतूहुल गैब अरबी के अंदर है, हुज़ूर गौसे पाक अली रहमत की अपनी किताब है, उसमें आपने कुछ तसव्वुफ के बड़े मसाइल बयान फरमाए हैं, मुख्तलिफ मकाले हैं उसके अंदर, 16वें मकाले में आपने बड़ी प्यारी बात इरशाद फरमाई। आप फरमाते हैं कि यबन आदम, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बाद किताबों में इरशाद फरमाया, यबन आदम, ए आदम के बेटे, ए आदम के बेटे, इन्नी अनल्लाह, मैं अल्लाह हूं, अकूलु लिशैइन कुन फयकून, और मेरी शान ये है जब मैं किसी चीज से कहता हूं कुन हो जा, फयकून तो वो हो जाती है। और हुजूर गौसे पाक ने रहमत फरमाते हैं, परवरदिगार आलम ने इरशाद फरमाया, अतेनी, ए बंदे तू मेरी इताअत कर, खालिक कायनात फरमाते हैं मेरा हो जा, मेरी इताअत कर, मेरी फरमा बरदारी कर, और मेरी शान ये है जब मैं किसी चीज से कहता हूं कौन हो जा, फयकून तो वो हो जाती है, अतेनी तू मेरा हो जा, मैं तुझे भी ऐसा बना दूंगा, अंतकूल अलिशेन कौन फयकून, जब तू कहेगा किसी चीज को हो जा तो फिर वो हो जाया करे, अगर तू मेरा हो जा, मेरी इताअत कर, मेरी फरमा बरदारी कर, आज आलूगा तुझे मैं ऐसा बना दूंगा, अंतकूल अलिशेन कौन, जब तू भी किसी चीज को कहेगा कौन के हो जा, फयकून, फिर वो चीज हो जाया करेगी। और आगे हुजूर गौसे पाक फरमाते खालिक कायनात ने ये शरफ और ये शान परवरदिगार आलम ने, आज अल्लाहु ज़ालिका बिकसीर मिन अंबियाही व औलियाही व खवास बनी आदम, परवरदिगार आलम ने ये शान अपने बहुत से अंबिया को, बहुत से औलिया को, और बनी आदम में से कसीर अफराद को ये शान रखने अता फरमाई, जो उसके हो जाते हैं, उसकी कामल इत्तेबा इत्तेदा करते हैं, पैरवी करते हैं, उसके हुक्मों के मुताबिक जिंदगी गुजारते हैं। हुजूर गौसे पाक फरमाते हैं, खालिक कायनात फरमाता है, फिर मैं उन्हें ये शर्फ अता फरमा देता हूँ, ये शान अता फरमा देता हूँ कि जब वो भी किसी चीज को कहते हैं हो जा तो फिर उसी तरफ हो जाती है। आपका एक इसी हवाले से एक वाकया लिखा है, आपके दौर में फरमाते कि आपकी जवानी का जमाना था, बचपन से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बलायत के अंदर आपको बड़ी शान अता फरमाई, बड़ा मकाम और मर्तबा अता फरमाया, पैदाइशी बनी है, फरमाते हुजूर गौसे पाक की जवानी का जमाना था। बगदाद शरीफ में एक दूसरे बुजुर्ग थे, शेख हम्माद रहमतुल्लाह अलैह, वो उम्र रसीदा थे, हुजूर गौसे पाक उनका बड़ा एहतराम करते थे कि वो उम्र रसीदा है, बुजुर्ग हैं, बड़े हैं। उनका एक मुरीद मुरीद था जिसका नाम था अबू मुजफ्फर, अबू मुजफ्फर उसकी कुनियत थी, वो था ताजर। फरमाते एक मरतबा वो अपने शेख के पास आया, उसने कहा कि मैं मुल्क शाम में तजारत के लिए जाना चाहता हूँ, 700 दीनार मेरे पास है, हमने इरादा किया मैं उस इलाके का वाकिफ भी हूँ, तो मैं मुल्क शाम में तजारत के लिए जाना चाहता हूँ, मतलब ये था कि आप मुझे इजाजत दें मेरी दुआ फरमाएं। पुराने जमाने में ये दस्तूर और तरीका था कि लोग जब भी कोई काम करते बुजुर्गों से इजाजत देते, वालिदैन से इजाजत देते, दुआ का कहते, वो दुआ कर देते, अल्लाह ताला बरकतें पैदा फरमा देता। तो आपका मुरीद आपकी खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज की मेरे पास 700 दीनार हैं, मुल्क शाम में तजारत के लिए जा रहा हूँ, सामान भी है मेरे पास, दुआ फरमाए। आपने फरमाया इस साल न जाओ, उनके जो शेख थे शेख हम्माद रहमतुल्लाह अलैह, फरमाया इस साल न जाओ, अगर जाओगे तो कत्ल हो जाओगे और तुम्हारा माल लूट लिया जाएगा। वो परेशान हो गया कि मैंने मुकम्मल तैयारी कर ली है, और उस वक्त सफर भी काफिलों की सूरत में होता था, बड़े लोगों को भी तैयार कर लिया है, और सामान भी मेरे पास है, इरादा भी मैंने बना लिया है, और अब मेरे शेख फरमाते न जाओ, अगर तू जाएगा तो तू कत्ल हो जाएगा और तेरा माल लूट लिया जाएगा। परेशान होकर वहां से निकला, इसी फिक्र और परेशानी में था, रास्ते में जा रहा था कि हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह से मुलाकात होगी। आपने फरमाया क्यों परेशान हो? उसने अपना सारा मसला बयान किया कि अपने शेख के पास इस इरादे से गया था, और शेख ने यह फरमाया
आपने फरमाया जाओ, अल्लाह रब्बुल इज्जत बड़ा नफा अता फरमाएगा और सही सलामत लौट के आओगे, जाओ चले जाओ। अब बड़ा हैरान कि मेरे शेख फरमाते हैं ना जाओ, और हुजूर गौसे पाक आप भी बहुत बड़े वली हैं और आप फरमा रहे हैं चले जाओ, नफा भी होगा सही सलामत लौट के भी आओगे। उसका अपना ज़हन और इरादा भी जाने का था, तैयारी भी हुई थी, वो अपने काफिले के साथ रवाना हो गए। वहां पहुंचा, जो वक्त वहां गुजारा तिजारत की बड़ा नफा हुआ। वापसी पे जब आया हलब, एक शहर है शाम के शहरों में से और बड़ा पुराना शहर, अब भी उसका नाम हलब है। जब उस मकाम पे पहुंचा, एक जगह वो ठहरा, थकावट की वजह से थोड़ी देर आराम करने के लिए ठहरा, अपना सामान रखा, कहीं गुसल की उसे हाजत थी, जहां वो मुसाफरों के गुसल खाने थे वहां गुसल करने के लिए चला गया। पुराने जमाने में लोग एक थैला अमियानी से कहते अपनी कमर के साथ बांध लेते और उसमें अपने पैसे कीमती चीज डाल देते, जैसे हमारे आज भी हाजी जाते हैं तो अपनी कमर के साथ बांध लेते हैं, जरूरी कागजात पैसे वगैरह रखते हैं। उसने वो हमयानी बांधी हुई थी, पैसे उसमें डाले, जब गुसल करने के लिए गया, कपड़े उतारे तो वो हमयानी खोल के भी रखी। गुसल करने के बाद खुदा का करना ऐसा हुआ कि कपड़े पहन के वापस आ गया और जिस जगह पैसे रखे थे वो उसे जान करे। वापस आके थोड़ी देर लेट के थकावट की वजह से सो गए और खौफनाक ख्वाब देखा, मंजर देखा कि काफिले पे डाकुओं ने हमला कर दिया है, सारे साथियों को कत्ल कर दिया है, माल लूट लिया है, एक डाकू ने इसके गले पर भी खंजर चलाया, इसने दर्द महसूस किया, खौफ के मारे आंख खुली। जब आंख खुली तो बड़ा परेशान, वो दर्द भी महसूस हो रहा है और ये खौफनाक ख्वाब देख के डर भी गया है। जैसे ही उठा तो ख्याल आया, पता नहीं वो मेरे पैसे कहाँ थे, वो जामा ने गुसल किया रखे थे, वापस नहीं आया, दौड़ के वहां गया। अल्लाह का करना ऐसा कि रकम सलामत थी उसे मिल गई, वो लेके वापस आया, बड़ा परेशान कि कैसा ख्वाब मैंने देखा, ये मेरे साथ क्या हो गया। खैर, अपने सफर से जब वापस आया बगदाद शरीफ, अब सोच रहा है कि पहले हुजूर गौसे पाक की खिदमत में जाऊं, बात तो आपकी दुरुस्त साबित हुई, मेरे शेख ने तो फरमाया था कि तेरा माल लूट लिया जाएगा और तू कत्ल हो जाएगा, और ये हुजूर गौसे पाक ने फरमाया जाओ दफा होगा सही सलामत आओगे, तो बात आपकी दुरुस्त साबित हुई, पहले अपने शेख के पास जाऊं या हुजूर गौसे पाक के पास जाऊं। कहता मैं बाजार में था कि मेरी अपने शेख से मुलाकात होगी, शेख हमाद से मुलाकात होगी, उन्होंने फरमाया पहले हुजूर गौसे पाक के साथ जाओ, जो कुछ मैंने कहा था होना वैसा ही था, ये हुजूर गौसे पाक की दुआ की बरकत से जो मामला तेरे साथ बेदारी में पेश आने वाला था वो ख्वाब में मुंतकिल हो गया, जो कुछ मैंने कहा होना ऐसे था, तुझे कदर हो जाना था, माल तेरा डाकू लूट चले जाते, लेकिन जो कुछ तेरे साथ जाहिर में होने वाला था उनकी दुआ की बरकत से वो ख्वाब में हो गया, तू जिंदा सलामत वापस आ गया, पहले उनकी खिदमत में जा। जैसे ही हुजूर गौसे पाक की खिदमत में आया, आपने ये नहीं पूछा बताओ सफर कैसा रहा, नफा हुआ कि नुकसान हुआ, कोई तकलीफ तो नहीं हुई, कुछ भी आपने नहीं पूछा। आपने फरमाया तेरे शेख कहते मैंने तेरे लिए दुआ की और दुआ की बरकत से जो तेरे साथ जाहिर में पेश आने वाला था वो ख्वाब में हो गया, मैंने तेरे लिए एक मरतबा नहीं 70 मरतबा दुआ की है, रब ने मेरी दुआ की बरकत से तेरी तकदीर को बदल के रख दिया, तेरे साथ जो मामला हकीकत में वही होने वाला था जो तेरे मुर्शिद ने कहा था, लेकिन मेरी दुआ की बरकत से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो कुछ जाहिर में पेश आने वाला था वो ख्वाब में कर दिया है और तुझे परवरदिगार आलम जिंदा सलामत सही सत्संग यहाँ लुटा के ले आया है। हजरत मुजद्दद अल-फिसानी रहमतुल्लाह अलैह मक्तूबात शरीफ में अल्लामा काज़ी सलामुल्लाह पानीपती रहमतुल्लाह अलैह तफ़सीर मज़हरी में यमहुल्लाहु मा यशा व युथबित व इंदहु उम्मुल किताब, ये कुरान मजीद की आयत है 13 से 12 में, इसकी तफ़सीर में हज़रत मुजद्दद अल-फिसानी रहमतुल्लाह अलैह के वाक़िया लिखते हैं। खालिक़े कायनात फरमाता है यमहुल्लाहु मा यशा व युथबित, अल्लाह जो चाहे मिटा देता है, जो चाहे उसे साबित रखता है, व इंदहु उम्मुल किताब, असल किताब लोहे महफूज़ उसके पास है। बहुत से अखबार है अल्लाह क्या मिटाता है, क्या साबित रखता है, हुजूर साहिबे काजी साहब पानीपती रहमतुल्लाह साहिबे तफ़सीर मज़हरी बहुत से अखबार नकल करते हैं, एक कौल ये भी नकल करते हैं, फरमाते हैं कि इसका मतलब ये है परवरदिगारे आलम के पास असल किताब उम्मुल किताब लोहे महफूज़ उसके पास है, वो जो चाहे मिटाता है, जो चाहे बाकी रखता है, और फरमाते हैं अल्लाह रब्बुल इज्जत ने
अपने बंदों में से कुछ को ये शान अता फरमाई, ये मकाम अता फरमाया, जब वो दुआ करते हैं परवरदिगार आलम उनकी दुआ की बरकत से लोगों की तकदीरें बदल देता है। जिसकी चाहता है बदल देता है, जिसकी चाहता है बाकी रखता है। और इसी में काजी सनाउल्लाह पानीपति रहमतुल्लाह अलैह हजरत मुजद्दद अल-किसाजी रहमतुल्लाह अलैह एक वाकया लिखते हैं। फरमाते हैं हजरत मुजद्दद साहब के दो साहबजादे थे, ख्वाजा मोहम्मद सईद और दूसरे साहबजादे। ये हजरत मुजद्दद साहब ने एक बहुत बड़े आलिम थे मुल्ला ताहिर लाहौरी, उन्हें कह दी शायद लाहौर में रहती हूँ, उस जमाने में पाकिस्तान हिंदुस्तान तो नहीं था पर सभी पाक को देखता। तो वो आपने एक बहुत बड़े आलिम मुल्ला ताहिर लाहौरी उनको अपने घर में रखा कि मेरे बच्चों को पढ़ाया करें। फरमाते हैं हजरत मुजद्दद साहब रहमतुल्लाह अलैह के घर में रहते, आपके अस्ताने में रहते, आपके बच्चों को पढ़ाते। एक मरतबा हजरत मुजद्दद साहब ने फरमाया, मैं तुम्हारे उस्ताद की पेशानी में लिखा देख रहा हूँ, ये शकी है, बदबख्त है। शकी का मतलब इसका खात्मा बिलखैर नहीं होगा, कुफर की हालत में खात्मा होगा, ये इसकी पेशानी में लिखा देख रहा हूँ। सज्जाद ने अर्ज की, हुजूर हमारे उस्ताद हो और वो बदबख्त, वो शकी हो तो ये हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। दुआ फरमाया, आप मुजद्दद वक्त हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारे उस्ताद की शफावत को सआदत में बदल। अगर मुजद्दद साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते मैंने दुआ की लेकिन जब लोहे महफूज में देखा तो वहां शकी लिखा हुआ था। कुरान मजीद में शकी क्यों मसाई, दो ग्रोहों का जिक्र किया, कुछ बदबख्त हैं और कुछ खुशबख्त हैं, तो शकी और सईद का जिक्र बारे में है। तो आप फरमाते मैंने दुआ की, दूसरी मरतबा दुआ की, तीसरी मरतबा दुआ की, लेकिन वो शकी का लफ्ज मिट नहीं रहा और सईद का लफ्ज आ नहीं रहा। और जैसे आपने फरमाया उन पे शकावत के आसार जाहिर हुए, वो एक हिंदू औरत के इश्क में गिरफ्तार हो गए और फिर उन्होंने हिंदुओं के बुतखानों में जाना शुरू कर दिया, बल्कि हिंदुओं की तारीफ शुरू कर दी, कुछ ऐसे अशआर भी उनके थे। अब बेटे बड़े परेशान कि हैं हमारे साथ और बदबख्ती गालिब आ गई और हिंदुओं के साथ जाके मिल गए। उन्होंने फिर अर्ज की, हुजूर दुआ की हमारे उस्ताद को अल्लाह रब्बुल इज्जत ईमान की हिदायत की तौफीक अता फरमाए। हजरत मुजद्दद अल-किसाजी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैंने अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में दुआ की, परवरदिगार आलम हुजूर गौसे पाक तेरे बंदे हैं और वो फरमाते हैं कि मेरी दुआ से कजाए मुबरम अटल फैसला पक्का फैसला वो भी तब्दील हो जाता है। परवरदिगार आलम वो भी तेरे एक बंदे हैं, मैं भी तेरा एक बंदा हूँ, मैं भी तेरा आजिज बंदा हूँ, अगर उनकी दुआ से तू तकदीर बदलता है तो मेरी दुआ से भी करम फरमा, तकदीर बदल और मेरे बेटों के उस्ताद की शकावत को सआदत में तब्दील फरमा। फरमाते हैं जब मैंने दुआ की तो मैंने देखा लोहे महफूज को देखा, क्या आहिस्ता आहिस्ता परवरदिगार आलम ने जब मेरी दुआ को कबूल फरमाया तो शकी का लफ्ज खत्म होता जा रहा है और उसकी जगह सईद का लफ्ज आ गया। और जैसे ही सईद का लफ्ज आया ये सआदत के आसार जाहिर हुए, वो फिर वापस लौटे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तौबा की तौफीक अता फरमाई। फिर हजरत मुजद्दद साहब की खिदमत में हाजिर हुए, आपकी बैत भी की, आपके पास भी रहे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फिर विलायत में बड़ा आला मकाम खिताब फरमाया। अब लाहौर में मियानी के कब्रिस्तान में उनकी कब्र भी है, मुल्ला ताहिर लाहौरी, मुल्ला ताहिर बंदगी भी उनको कहा जाता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत मुजद्दद अल-किसानी रहमत की दुआ से उनके बेटों के उस्ताद की तकदीर को बदल दिया और शकावत से दोबारा सआदत से सरफराज फरमा दिया। तो ये अल्लाह रब्बुल इज्जत के कुछ ऐसे बंदे होते हैं। हुजूर गौसे पाक फरमाते हैं, मैं रब का वो बंदा हूँ कि परवरदिगार आलम मेरी दुआओं की बरकत से तकदीरों को बदल देता है। और हजरत मुजद्दद अल-किसानी रहमतुल्लाह अलैह की, परवरदिगार आलम हुजूर गौसे पाक भी तेरे बंदे हैं, मैं भी तेरा आजिज बंदा हूँ, तो उनकी दुआ की बरकत से तकदीर बदलता है, मेरी दुआ की बरकत से भी मेरे बेटों के उस्ताद की शकावत को सआदत में बदल। मदीने के गदा देखे हैं दुनिया के इमाम अक्सर, मदीने के गदा देखे हैं दुनिया के इमाम अक्सर, बदल देते हैं तकदीर मोहम्मद के गुलाम अक्सर। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने महबूब के गुलामों को निशान अता फरमाया। अगर मुजद्दद अल-किसानी रहमतुल्लाह अलैह आपकी फारसी के दर्द की किताब है मबदा और माद, उसके अंदर आपकी कुछ मुशाहिदात हैं, चौथे मुशाहिदे आप फरमाते हैं, आप जो मुशाहिदा देखते हैं अपने शेख की खिदमत में लेके पेश करते, मैंने ये देखा ये देखा, चौथा मुशाहिदा आपका उसमें आप फरमाते हैं कि मैं कब बैठा हुआ था, अचानक मुझे ख्याल आया पता नहीं मेरा अंजाम क्या होगा,
मेरी आखिरत कैसी होगी, इंजाम कैसा होगा, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत के मकबूल और प्यारे बंदे होते हैं और ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में जितनी तवाज़ो इख्तियार करते हैं, आजिज़ी इख्तियार करते हैं, रब इन्हें इतनी रिफ़त और बुलंदी अता फरमाता है। फरमाते हैं ये ख्याल आया, पता नहीं मेरा अंजाम क्या होगा, फरमाते हैं फौरन मेरे दिल पर डाला गया, इल्का किया गया, या अहमद अहमद आपका नाम है शेख अहमद सरंजी रहमतुल्लाह, फरमाते हैं मेरे दिल पर डाला गया, या अहमद कद गफरतु लकुम, ओ अहमद मैंने तेरी बख्शिश फरमा दी है और तेरे वसीले से जो मेरी बारगाह की तरफ रुजू करेगा मैंने उसकी भी बख्शिश फरमा दी है। जो तेरा मुरीद होगा बिल वास्ता या बिना वास्ता और तेरे वसीले से वो मेरी बारगाह की तरफ रुजू करेगा, परवरदिगार आलम फरमाते मैंने उसकी भी बख्शिश फरमा दी है। और साहिब बाजत असरार हुजूर गौसे पाक अली रहमत के हवाले से आपका ये इरशाद बाजत असरार में नकल फरमाते हैं, जैसे हजरत मुजद्दद साहब ने फरमाया कि मेरे दिल में यह डाला गया कि मैंने तेरी बख्शिश की फरमा दी और तेरे वसीले से जो मेरी बारगाह में दुआ करेगा मैंने उसकी भी बख्शिश फरमा दी। साहिब बाजत असरार फरमाते हैं हुजूर गौसे पाक अली रहमत ने फरमाया परवरदिगार आलम ने ओ की तो सिजिलन मतल बसर, यह आपको अपना इरशाद है, आपने फरमा मुझे रब ने एक इतनी लंबी फहरिस्त अता फरमाई, इतनी लंबी तहरीर अता फरमाई, जहां तक बंदों की नजर जाती है वहां तक लंबी फहरिस्त रब ने मुझे अता फरमाई और उसमें क्या था, फरमाते फी है अस्हाब, फी है अस्माउ अस्हाबी व मुरीदी, उनमें मेरे दोस्तों के नाम थे और मेरे चाहने वालों मेरे मुरीदों के नाम थे, कल बोहिमू लगा और मुझे कहा गया कि ए अब्दुल कादिर ये तेरे वो दोस्त हैं तुझसे मोहब्बत रखने वाले और तेरे वो मुरीद हैं जिनकी बख्शिश और मगफिरत हम तेरे सदके से करेंगे, तेरे सदके से हम इनकी बख्शिश करेंगे, इनकी मगफिरत करेंगे। आपने फरमाया फी अस्माउ अस्हाबी, उसमें मेरे दोस्तों के नाम है, दोस्त कौन है, चाहने वाले कौन है, मुरीदों का जिक्र अलग फरमाया, मोहब्बत करने वालों का जिक्र अलग फरमाया, ये कौन है, उलमा इकराम फरमाते ये वो है जो हर महीने हुजूर गौसे पाक की अर्ज देते, वही तो आपसे अकीदत रखते हैं, मोहब्बत रखते हैं, उन्हीं को आपने फरमाया कि सदियों बाद भी पैदा होंगे, ना मुझे देखा ना मेरा जमाना पाया, मुझसे गायबाना अकीदत रखने वाले, मुझसे गायबाना मोहब्बत करने वाले, हर महीने ग्यारहवीं शरीफ का इहतमाम करने वाले, ये वो खुश नसीब हैं कि मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा, मेरी बात नहीं, अल्लामा शर्कौबी ने बाजत अल-अज़हार में लिखा और हुज़ूर गौसे पाक का अपना इरशाद लिखा, आपने फरमाया कि रब ने मुझे इतनी लंबी एक तहरीर अता फरमाई उसमें मेरे दोस्तों का नाम भी है मेरे मुरीदों का नाम भी है, कद वो हिबू लगा और मुझे कहा गया ये वो है जो हमने तेरे सुपुर्द कर दिए, परवरदिगार आलम फरमाते तेरी शफा तेरी सिफारिश की वजह से रब इनकी बख्शिश और मगफिरत फरमा दे। हो सकता है किसी के ज़हन में ख्याल आ जाए ये कैसे हो सकता है, हुज़ूर गौसे पाक की वजह से भी बख्शा जाए, हजरत मुजद्दद अली सादी रहमत की वजह से भी बख्शा जाए, ये कैसे हो सकता है, ये तो फितनों का दौर है, तरह तरह के फितने शुकूक व शुबहात लोग ज़हनों में पैदा करते हैं, और भाई ऐसा हो सकता है, अल्लाह की रहमत बड़ी वसी है, ये तो मुत्तफ़क़ अलैह हदीस बुखारी और मुस्लिम में कि हाफिज़े कुरान जिसने कुरान की हिफ्ज़ किया उस पर अमल किया, सरकार फरमाते क़यामत का दिन होगा परवरदिगार आलम उसका एजाज बताने के लिए उसकी शान बताने के लिए इरशाद फरमाएगा जा मैंने तेरी बख्शिश कर दी है और तेरे खानदान में से 10 ऐसे अफराद जिन पे जहन्नम वाजिब हो चुकी थी तू सिफारिश कर मैं तेरी सिफारिश को कबूल करके पक्के जहन्नमियों को जन्नत में दाखिल करवा दूंगा। एक हाफिज़े कुरान अगर उसकी सिफारिश से 10 ऐसे बख्शे जा सकते हैं जो जहन्नमी थे वो सिफारिश कर रब उनको माफ फरमा देता है, बल्कि सरकार ने यहां तक फरमाया मुसलमानों के वो बच्चे जो बलूगत से पहले बालिग होने से पहले फौत हो गए, 2 हैं या 3 हैं, सरकार फरमाते हैं कयामत के दिन वो अपने वालिदैन को पकड़ के खैर के अपने साथ जन्नत में ले जाएंगे, रब उनका हालांकि मुसलमानों के घर में पैदा हुए उनका अमल कोई नहीं, सिर्फ मुसलमानों के घर में पैदा हुए और अल्लाह रब्बुल इज्जत वो बलूगत से पहले फौत हो गए बचपन की हालत में फौत हो गए, परवरदिगार आलम उनका एजाज बताने के लिए शान बताने के लिए कयामत वाले दिन उन्हें ये शर्म अता फरमाएगा कि वो अपने वालिदैन को पकड़ के खैर के जन्नत में ले जाएंगे। शहीद
जो अल्लाह के रस्ते में अपनी जान का नजारा पेश करता है, सरकार फरमाते 70 आदमी उसकी शफाअत की वजह से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जन्नत में दाखिल फरमा देगा। तो जो हम हाफिज़े कुरान की शफाअत से 10 जहन्नमियों को जन्नत अता फरमा सकता है, छोटे छोटे मासूम बच्चों की वजह से वालिदैन को जन्नत अता फरमा सकता है, शहीद की शफाअत की वजह से 70 दोज़खियों को जन्नत अता फरमा सकता है, क्या वो हुज़ूर ग़ौसे पाक को ये इज़ाज़त अता नहीं फरमा सकता? हज़रत मुजद्दद अल-किसानी को ये इज़ाज़त अता नहीं फरमा सकता कि जिन्होंने सारी जिंदगी अपने रब का जिक्र करते हुए, रब के हुक्मों की इताअत करते हुए, इबादत में, रियाजत में, मुजाहिदे में अपने मालिक को राजी करते हुए सारी जिंदगी गुजारी है, क्या वो अपने मकबूलों को ये शान अता नहीं फरमा सकता कि वो जिस जिस की शफाअत करते जाए रब उनकी शफाअत को कबूल फरमा के बख्शता चला जाए। जो बाकियों की शफाअत को कबूल फरमा सकता है वो अपने मकबूल बंदों की शफाअत को भी कबूल फरमा सकता है। और ये तो बुखारी शरीफ की हदीस है, सरकार इरशाद फरमाते कयामत का दिन होगा रब के मकबूल जन्नतियों की सफ में खड़े होंगे, दो बंदे जा रहे होंगे दोज़ख की तरफ, फरिश्ते उन्हें कहेंगे दोज़ख की तरफ ले जा रहे होंगे, वो जो जहन्नमी जहन्नम की तरफ जा रहे होंगे। जब जन्नतियों की सफ के करीब से गुजरेंगे तो एक जन्नती को देख के वो कहेगा अमा तारिफुनी, हुजूर आपने मुझे नहीं पहचाना। वो पूछेगा तू कौन है? कहेगा अना वहब्तु लका वुदूअ, हुजूर मैं वो हूं जिसने दुनिया में आपको वुजू के लिए पानी पेश किया। दूसरा सरकार फरमाते गुजरेगा, वो एक और जन्नती को देख के कहेगा क्या तूने मुझे नहीं पहचाना? वो कहेगा तू कौन है? वो कहेगा सताई तो लगा शरबतन, मैं वो हूँ जिसने दुनिया में आपको पानी का प्याला पेश किया था। सरकार फरमाते जिसने दुनिया में किसी अल्लाह वाले को वुजू के लिए पानी दिया, दुनिया में किसी अल्लाह वाले को प्यास बुझाने के लिए पानी का प्याला दिया, कयामत के दिन दोज़खियों के सामने खड़ा है, फरिश्ते पकड़ के जहन्नम की तरफ लेके जा रहे हैं, जन्नतियों को देख के पहचान के अपनी वो खिदमत याद कराएगा। सरकार फरमाते हैं वो जन्नती अल्लाह की बारगाह में उसकी बख्शिश के लिए इल्तिजा करेंगे, परवरदिगार आलम फरमाएगा पकड़ो बाजू से और अपने साथ जन्नत में ले जाओ। तो जो कितना उसने सुलूक कर ले, एक मरतबा वुज़ू के लिए पानी पेश कर दे, एक मरतबा खिदमत कर दी, पानी का प्याला पेश कर दे, जब ये कयामत के दिन काम आ सकती है, जो हमेशा उन्हें याद रखे, उनके सारे सवाब के लिए दुआएं करता रहे, इहतिमाम करता रहे, अकीदत मोहब्बत का दम करता रहे, क्या कयामत के दिन इस मोहब्बत का उसे कोई सिरा नहीं मिलेगा? हजरत सादी फरमाते हैं कयामत का दिन कैसा होगा, शुनीतम के दर रोजे उम्मीद भी हमने सुना कयामत का दिन बड़ा सख्त दिन होगा, बड़ा मुश्किल दिन होगा, लेकिन उस दिन एक तसल्ली एक ढारस हमें बताई गई है, वो ये कि अल्लाह कयामत के दिन नेकों के तो फैर बुरों को भी जन्नत में दाखिले की इजाजत अता फरमाएगा। उन जलील और कदर नफूस कुदसिया में से हैं जिनको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये शर्म ये शान अता फरमाई है, जो उनसे अकीदत रखते हैं, मोहब्बत रखते हैं और मोहब्बत के साथ उनको याद करते हैं, उनकी तालीमात पे अमल करने की भी कोशिश करते हैं, तो कयामत के दिन परवरदिगार आलम अपने मकबूल बंदे की शफाअत के सबके इन्हें भी जन्नत में दाखिले की सआदत अता फरमाएगा। ये कुरान और हदीस में से मैंने चंद बातें और हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह के अपने शदाद में से चंद शदाद आपको सुनाए हैं। इनके साथ मोहब्बत, इनके साथ अकीदत, ये रायगान जाने वाली चीज नहीं, ये अल्लाह के वास्ते मोहब्बत है। हमने ना दौर पाया, ना उनको देखा, ना उस जमाने में हुए, हम सदियों बाद हुए हैं, आज भी अकीदत रखते हैं, मोहब्बत रखते हैं उनकी नेकी की वजह से, तकवा की वजह से, इखलास की वजह से, और कोशिश करते हैं उनकी तालीमात में अमल करने की। जो उनके साथ ये अकीदत मोहब्बत रखेगा, कयामत के दिन परवरदिगार आलम की बारगाह से इसका सिला भी जरूर पाएगा। परवरदिगार आलम हमें उनके नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए।